आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसी सीक्रेट एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगी जिसके जानने के बाद आप बिल्कुल चौंक जाओगे। आप सभी लोग आपके फ़ोन के अंदर रिंगटोन सेव करते हो और आप जो रिंगटोन रखते हो नॉर्मल सा रिंगटोन है, लेकिन आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा आप कैसे अपनी फ़ोन के अंदर 3D रिंगटोन सेव करके सकते हो और वो भी अलग अलग कॉन्टैक्ट में अलग अलग 3D रिंगटोन आप रख सकते हो। तो इसीलिए आपको ये वीडियो पूरा एंड तक देखनी होगी। सो फ्रेंड्स, मैं मेरा वीडियो स्टार्ट कर लेता हूँ। मैं हूँ सुपर्णा, आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल माता पर स्वागत करते रहे। मैं आपको एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा, आपने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर लीजिए जिसके द्वारा मेरा आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सके। सो फ्रेंड, इसे करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर डाल दूँगी। आप वहाँ से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। आप देख सकते हो मैंने इसी एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारी की सारी रिंगटोन है। इसमें से किसी भी रिंगटोन को आप अपनी फ़ोन के अंदर सेव कर सकते हो और वो भी अलग अलग कॉन्टैक्ट नंबर से अलग अलग रिंगटोन आप सेव कर सकते हो। यहाँ पर बहुत सारी रिंगटोन आपकी मिल जाएगी और ये सारी की सारी रिंगटोन 3D रिंगटोन है। आप किसी भी पर हो तो आपकी फ़ोन पर जब कॉल आएगी और आपका रिंगटोन जो बजना शुरू होगी तो वहाँ पर किसी भी आपकी पूछेगी आपने कैसे आपकी फ़ोन के अंदर ये खूबसूरत 3D रिंगटोन कैसे अपनी फ़ोन के अंदर ओके। सो फ्रेंड, इसी तरह से आप अपनी 3D रिंगटोन सेव और आप देख सकते हो इसी एप्लीकेशन की मदद से आप अपनी फ़ोन के अंदर खूबसूरत वॉलपेपर भी डाल सकते हो। आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारी की सारी खूबसूरत वॉलपेपर आपको देखने के लिए मिलेगी। आप यहाँ पर किसी भी वॉलपेपर को आप अपनी फ़ोन के अंदर सेट कर सकते हो। तो इसी तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है वॉलपेपर, आप इसकी दबाकर भी आप अपनी इसी फोटो को आप अपनी वॉलपेपर का सेट कर सकते हो। आप देख सकते हैं ये वॉलपेपर के अंदर सेट हो चुका है। तो मैं आपको और दिखा देता हूँ। अब मान लीजिए ये जो रिंगटोन है यहाँ पर आप जब क्लिक करोगे तो यहाँ पर दिखाई नहीं देगा रिंगटोन नोटिफिकेशन। आप इसके अंदर किसी भी रिंगटोन को आप नोटिफिकेशन के अंदर भी डाल सकते हो। आपकी फ़ोन पर जब व्हाट्सएप पर मैसेज आएगी और मैसेज वगैरह आएगी तो आपका जो नोटिफिकेशन आएगी तब ये रिंगटोन प्ले होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कॉन्टैक्ट रिंगटोन, आप इससे दबाकर भी आप किसी भी रिंगटोन को आप अपनी अलग अलग रिंगटोन को अलग अलग कॉन्टैक्ट के साथ सेव कर सकते हो। और यहाँ पर एक अलार्म रिंगटोन का ऑप्शन है, आप इसके दबाकर आप इसी रिंगटोन को आप अलार्म के अंदर भी रख सकते हो और इसी रिंगटोन को आप अपनी फ़ोन के अंदर भी सेव कर सकते हो। यहाँ पर एक सेव का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। सो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप अपनी फ़ोन को बहुत ही ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन बना सकते हो इस जस्ट एक एप्लीकेशन की मदद से। सो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिए जिसके द्वारा मेरा आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सके। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपके वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना। टेक केयर एंड बाय।